गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं खेल रहा हूँ अभी ब्लॉकफ्रूट। आपको पता है मैं कौन सा फ्रूट यूज़ कर रहा हूँ? इट्स ब्लेजर फ्रूट। ये वाला फ्रूट है। ये फ्रूट अब आप लोग कहते होंगे कि सबसे अच्छा फ्रूट सेकंड सी में यूज़ करने के लिए क्या हो सकता है? गैस करें। बोधा। मगर आप गलत हैं, क्योंकि बोधा फ्रूट इज़ नॉट गुड फॉर ब्रांडिंग। ये देखें, इसका डैमेज देखें कितना है। फ्लाइट देखिए कितना डैमेज दे रहा है, कितनी जल्दी बंदों को मार देता है। और वन थिंग मोर, इट नॉट हैविंग एमवन। इसके पास एमवन नहीं है, मगर इसके मूव बहुत ज़्यादा पावरफुल है। मैं आपको बता नहीं सकता। अपन इस बंदे को ट्रेड कराएंगे, बस देख के ट्रेड करेगा अब ये, क्योंकि ये एक अच्छा है फ्रूट और इसको बहुत ऊपर तक ले जाता है। इसकी फ्लाइट भी बहुत तेज़ होती है। So, Buddha is not a good fruit. I recommend not to use it. Bye bye.